डर लगता है कहीं दर्द ना हो जाए। जैसा कि दोस्तों ये आवाज़ आप सुन रहे हो, इस आवाज़ क्यों आ रही माइक्रोवेव में, इसको आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसके पैनल कवर को जो है ओपन कर लेंगे। ओपन करने के लिए हमको सबसे पहले ये सारे पेज खोलने होंगे दोस्तों। तो जब अभी तक जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइबर लाइक एंड शेयर कर लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है कि इसमें माइक्रोवेव में साउंड ये बहुत तेज़ से किरकिरी जैसी आवाज़ आती है, ये कहाँ से आती है। तो अभी हम क्या करेंगे, हम पूरा जो है माइक्रोवेव का हमने पैनल खोल लिया और इसको भी हम ओपन करके इसको किनारे कर देंगे। तो अभी देख लीजिए हमारा माइक्रोवेव। अब हम देख लेंगे ये वाला पॉइंट है क्या। तो इसमें देखिए इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको हम एक बार फिर से प्लग लगाएंगे और इसको ऑन करेंगे। इसको खोल के तो अभी हमने ऑन किया था तो आवाज़ इसमें आई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको जो है खोल लेंगे। जो फ़ैन लगा हुआ है कैपेसिटर के साथ में ट्रांसफार्मर के पास में, इसके फ़ैन को खोल लेंगे। हमारी आवाज़ यहाँ से आ रही है। होता क्या है दोस्तों, चलते चलते इसमें जो ग्रीसिंग ऑयल होती है वो सूख जाती है। तो अभी हम क्या करेंगे, फ़ैन के सारे पेंच खोल के इसको हम ओपन कर लेंगे, बिल्कुल बाहर कर लेंगे। तो दोस्तों पूरा वीडियो आप वॉच करिएगा। इसमें आपको ये आवाज़ कैसे, इसको देखिए। अब आराम से पहले फ़ैन ब्लेड को बैठा देंगे। अब ये देखिए हमने बाहर निकाल ली। तो देख रहे होंगे घुमाने में थोड़ी बहुत किरकिरी की आवाज़ आ रही। अब क्या करेंगे, ये देखिए हमारे ये 2 पेंच लगे हैं, इनको भी हम खोल लेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम एक वीडियो बिल्कुल बारीक से आपको दिखाएंगे। हमारा यूट्यूब पे चैनल एसी मैकेनिक छोटू के नाम से। तो अभी हम इसको ओपन कर लेंगे, नई प्रॉब्लम पूरा लाइव दिखाएंगे। लाइव का मतलब पूरा कस्टमर घर में काम करते हुए, ये नहीं कि जो है बिल्कुल कस्टमर घर में काम करते हुए वीडियो आपको दिखाएंगे बना के। कैसे प्रॉब्लम हम इसको दूर करेंगे, कहाँ से कैसे ओपन करेंगे। तो अभी ये दोस्तों टाइट हमारा निकल रहा था। हम क्या करेंगे, इसमें सब में जो है हम ग्रीसिंग कर देंगे। देखिए ग्रीस की डिब्बी हमने ले रखी है। और इसमें सब में ग्रीसिंग कर देंगे दोस्तों। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी हम ये नॉब डाल के पूरा अच्छे से सब कर लेंगे कि जिसमें जो है अच्छे से इस रॉड में भी हम जो है लगा देंगे कि कहीं से कोई कमी ना रहे, ऑयलिंग हो जाए। फिर डाल के हम बिल्कुल इसको बराबर से सब जगह जिसमें हो जाए। काम बिल्कुल आप अच्छे से करिए, ईमानदारी से करिए, आपकी मार्केट बनती जाएगी और ग्राहक भी इसको आराम से खोल के। लेकिन हाँ, इसको खोलने में सावधानी है। तो कस्टमर व्यूअर्स ध्यान दें, जो कस्टमर्स हों वो इसको कुछ पैसे बचाने के लिए इसको खोलने का प्रयास ना करें। हमेशा एथराइज्ड मैकेनिक को बुलाएं जो इसमें एक्सपर्ट हो, क्योंकि इसमें हाई वोल्टेज करंट होता है जिससे आपको ये नुकसान कर सकता है। मैकेनिक इंजीनियर जो होता है वो हर चीज़ की सेफ्टी प्रिकॉशंस को जानते हैं, इसलिए आप जो है कभी ऐसी गलती ना करें। अभी हम ये जो अंदर देख रहे हैं इसमें भी हम जो है ग्रीस बिल्कुल अच्छे से भर देंगे। पीछे भी लगा देंगे बिल्कुल, कहीं से कोई कमी ना रहे। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, थोड़ी सी इसमें भी लगा देंगे, इससे कोई नुकसान नहीं है। अब देखिए हम मोटर को घुमा के देख लेंगे और इसको बिल्कुल हमारी ये मोटर बिल्कुल अच्छे से उसमें घूम रही है। अभी इसको हम बांध देंगे।
और इसको हम कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट करने के बाद फिर हम चला के देखेंगे। तो दोस्तों जब तक हम इसको कंप्लीट कर रहे हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर लीजिए। और सेफ्टी प्रिकॉशंस देखिए, पहले हमने वीडियो में देखा होगा, अभी हमने घड़ी और हमारे हाथ में कड़ा पहन रखा था। तो अभी हमने जब इसको ओपन किया है पैनल को, तो हमने इसको उतार के रख दिया है, क्योंकि इसमें मैग्नेटिक करंट होता है, हाई वोल्टेज मैग्नेटिक करंट होता है, आपको भी मालूम है। और मेटल का कोई भी सामान पहन के अगर रिपेयर कर रहे हैं, इनकेस कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो हमको नुकसान हो सकता है। इसलिए मैंने अपनी सेफ्टी के लिए, क्योंकि हमको गोदरेज में ये सेफ्टी में ट्रेनिंग के लिए बताया गया था। हमने गोदरेज कंपनी में कई सारी ट्रेनिंग अटेंड करी है। अब ये देखिए, हम इसमें फैन ब्लेड पहले बांधेंगे और फिर मोटर के भी पेंच हम इसमें लगा देंगे। काम करने के वक्त सावधानी हमको ये बरतनी है कि जब जहाँ से जो पेंच खोलें, हमको वो याद रखना है, हमको ये कतई भूलना नहीं है। पता चला हमने खोल के रख दिया, हम बांध ही नहीं पा रहे हैं। तो ये चीज़ दोस्तों, आप लोग हमेशा साइड पे काम करते वक्त इस चीज़ को, नए मैकेनिक जो हैं वो ध्यान दें। अभी देखिए, हम बिल्कुल आराम से आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, बिल्कुल देख रहे होंगे कैसे क्या कर रहे हैं। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर लीजिए और पूरा वीडियो देखिए आप। अभी हम इसके कनेक्शन कर दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको फिट कर देंगे। ये जो आप देख रहे होंगे टेल जैसी निकली है, ये डायोड की है, वो बॉडी में अर्थ का काम करती है। अभी हम एक दिन आपको मैग्नेट्रॉन का हमारा वीडियो पड़ा ही है, मैग्नेट्रॉन कैसे टेस्ट करते हैं। एक दिन हम आपको इसके पार्ट्स, जो आपका ट्रांसफार्मर है, इसका भी टेस्टिंग का हम वीडियो आपको डाल देंगे। अभी देखिए, हम इसको पहले टाइट कर देंगे अच्छे से। ऊपर वाला भी पेंच जैक में फंसा के हम अच्छे से इसको टाइट कर लेंगे। एक हाथ से पकड़ लें, क्योंकि उधर आगे भाग रहा है। तो अभी दोस्तों, अब हमारा ये देखिए कंप्लीट हो गया है। ये अभी डायोड वाला भी पेंच हम लगा देंगे। दोस्तों, ये पेंच हमेशा लगाना नहीं भूलिएगा नहीं। अगर आपने ओपन किया है तो इसको ज़रूर लगाइएगा, नहीं तो आपको नुकसान पहुंचा सकता है। ये फ़ैन चला के एक बार हमका देख लें घुमा के। अब ये देखिए, हम इसको सप्लाई देने जा रहे हैं और प्लग हमने ऑन कर दिया। अब हम इससे डिस्प्ले से जो है इसको माइक्रो मोड पे चलाएंगे, फिर देखते हैं क्या आवाज़ आ रही है। ये देखिए, देखिए दोस्तों, फ़ैन ऑन हो गया, माइक्रोवेव हमारा ऑन हो गया और इसमें किसी भी प्रकार का कोई साउंड नहीं आ रहा। तो हम माइक्रोवेव में जो आने वाले साउंड को जो इस प्रकार हम दूर कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों, आप सबको वीडियो हमारा पसंद आया होगा। चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए। अब हम इसके पैनल को भी बांध के कंप्लीट करके ओके कर देंगे। तो दोस्तों, जल्दी से अंगूठा दबाइए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए। अच्छे से अच्छे वीडियो हम आपके लिए लाते हैं और हर चीज़ आपको हम बड़ी बारीक से बताते हैं। आपका यही प्यार हमको आगे वीडियो बनाने के लिए बहुत प्रेरणा देता है। हम अभी इसको सीधा सब कंप्लीट करके पूरा बांध देंगे और फिर कस्टमर से अपना सर्विस चार्ज लेके चलते बनेंगे। चेक हम कर लें और भाई थोड़ा सा सर्विस चार्ज भाई हम कम ही लेते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।